ये ANT स्पोर्ट्स का कीबोर्ड है और ये इसके कीज़ हैं और ये उसका बोर्ड कुछ ऐसा दिखता है। मुझे लगा ये मैकेनिकल कीबोर्ड है तो इसका की निकल सकता होगा, ठीक है। इसका ये R वाला की, ये वाला तो ख़राब हो गया है तो, लेकिन इसको निकालने के लिए बहुत झंझट है। पूरा इतना स्क्रू है, ये देखिए इतना स्क्रू है। इसको खोलने के बाद पहले ये की सब निकलता है, उसके बाद ये कुछ ऐसे आएगा, उसके ऊपर बहुत सारे कीज हैं, देखिए यहाँ पे ऐसे इसके अंदर अंदर भी की सब है, ठीक है। आओ क्या, इसके बाद भी इसके पीछे बहुत सारे ऐसे स्क्रू है। इनको खोलने के बाद भी ये की नहीं निकलेगा। क्यों? क्योंकि ये सब शोल्डर है। ये देखिए ये की जो है, ये की पूरा यहाँ से, ये यहाँ से पुश है और यहाँ से शोल्डर हुआ है। तो अगर आपको एक की भी निकालना है, सपोज मेरा जैसे ये वाला ख़राब है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, तो इसको निकालने के लिए पहले इसका शोल्डर निकालना पड़ेगा। सिर्फ इसका नहीं, कंप्लीट सबका शोल्डर निकालेगा, उसके बाद जाके ये उठेगा, नहीं तो नहीं उठेगा, ठीक है। तो आप अगर सोच रहे हैं मैकेनिकल कीबोर्ड है ज़्यादा लास्टिंग करेगा, ये सब मतलब नहीं है। आप TVS का जो है मैकेनिकल कीबोर्ड वो ले लीजिए, ये कम्प्लीटली वेस्ट ऑफ मनी। ये भी मैंने कुछ 1500 में ही ख़रीदा था। इसका वैसे LED लाइट है, लेकिन वो भी आधा जलता है। दिखा देता हूँ आपको, रुकिए, देखो ये कुछ दिन में ऐसा दिख रहा है, आधा लाइट यहाँ से लाइट बंद, और ऊपर से इसका काम भी ठीक से नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ से पूरा LED बंद हो गया है और ये इसका की आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, की चेंज नहीं कर सकते। ये सबका शोल्डर निकालेंगे, उसके बाद ये PCB निकलेगा, उसके बाद जाके आपका ये चेंज हो सकता है एक एक इंडिविजुअल की, ठीक है। ये ऐसे नहीं होगा, तो ये मत खरीदिए चाइनीज़, और स्पेसिफिकली ANT स्पोर्ट्स का कीबोर्ड बहुत ही ख़राब है। मैं उसका माउस भी यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन माउस ठीक ठाक है। अभी एक की का थोड़ा सा प्रॉब्लम दे रहा है, लेकिन ये चलेगा। लेकिन ये कीबोर्ड मत खरीदिए यार, कीबोर्ड एकदम घटिया है, ठीक है।